क्या हुआ? सो दिक्कत। ओके, ये बोन बाहर आ रही है। हाँ, ठीक है, इसके बाहर आने से आपको क्या प्रॉब्लम हो रही है? मैं हाथ ऐसे मतलब इस पे फोर्स नहीं डाल पा रही हूँ फुली। ओके। हाँ, तो फिर ऐसा लगता है कुछ पोक कर रहा है नीचे। बहुत पेन होता है उसकी वजह से। ये है ना? हाँ, इसके लिए आपको डॉक्टर ने क्या बोला? ठीक। डॉक्टर ने ये बोला कि यहाँ पे गांठ बन गई है, उसको निकाल के ऑपरेशन करना पड़ेगा। ये और वो ये भी बोला कि ऑपरेशन के बाद वो वापस भी आ जाएगी। तो फिर पेनफुल। कन बहुत ओके। आप अच्छा, यहाँ सेट है सब। एवरीथिंग इज, क्योंकि आप इतना फ्लेक्सिबल हो कि इनकी ज़रूरत ही नहीं है। राइट। इस तरफ सर करके सीधा लेटे। अभी आपको है ना, टेबल को साइड से पकड़ना। सर ऊपर उठाओ। कर, रिलैक्स, लूज योर बॉडी, रिलैक्स। अलग कर दिया सर। सारी टेंशन्स खत्म हो गई है ना? एक बार नेक को मूव करके देखो तो। सर मैंने सर सर को अलग कर दिया बॉडी शू। तुम स्ट्रेच अलाइंड, स्ट्रेचिंग अलाइंड है ना? स्ट्रेचिंग करता है ना, तो वैसी फीलिंग आ रही है कि स्ट्रेच कर दिया बॉडी को। सीधा लेटे। बॉक्सिंग अब भी, हाँ, अब कैसी फीलिंग कैसे पड़ रहे है? इसको सर के नीचे रखी, रिलैक्स। ठीक है, was let's go in the stretch up for the back। अब पता चल रहा है कि ये सब भी है ना? हाँ, इसको रखी, तो मैं मालूम नहीं था। रिलैक्स। ठीक, हाँ, इस तरफ टर्न हो जाओ। जा खोला ना? बहुत आगे खसको मेरे हाथ के पास। चैन, इसको मोड़ेंगे। Okay. Relax. Relax. lap shit। गुड। हाँ, इस तरफ टर्न हो जाओ। हाँ, वो मेरे question था। खाना पावा खाचा आई खुला। स्टीफोस सर, फाइन। किसी हेड क्लास से कुछ हेड oh you say it दूर
रिलैक्स. फाइन. Yes. उल्टा लेट. पैर ऊपर. गुड. रिलैक्स. अच्छा. इसको ऊपर. ठीक है. दोनों हाथ पीछे. ऐसे आराम से. मुझे पता है बहुत फ्लेक्सिबल है. रिलैक्स. रिलैक्स योर बॉडी. रिलैक्स. रिलैक्स. Wait, सांस छोड़ेंगे. रिलैक्स. बैठ. shit. अब देखो तो. बहुत सही लग रहा है. बहुत सही लग रहा है. काफी खुला. हाँ, लाइक जो 1 घंटे की स्ट्रेचिंग में इतना ओपन अप लगता है उतना इस सेशन ये 10 मिनट में लग रहा है ना. ठीक. आप एक बार यहाँ बैठें. इधर मुंह करके बाइक पे बैठते हैं जैसे. यहाँ का दर्द कैसा है? बहुत बुरा. बहुत बुरा. ये सब दुखता है ना. वो नीचे का कभी कभी दुखता है, यहाँ का दुख जाता है. ये दुखता है ना. हाँ. मुझे देखें आराम से. रिलैक्स. लूज योर बॉडी. नहीं. रिलैक्स. हाँ. माइंड एकदम लूज. Okay. गुड. Persons. ये हाथ सर के पीछे. आपकी एल्बो पकड़ो. जिस तरफ टर्न हो. टर्न हो जाओ. बाय. गुड. चेंज. पेनफुल. हाँ, इस तरफ का ज़्यादा था. इस तरफ ज़्यादा. ठीक है. आप थोड़ा सा पीछे आइए. दोनों हाथ सर के पीछे. दोनों ये इंटरलॉक. एल्बोज नीचे. सर नीचे. रिलैक्स. ठीक. हाँ. खुला. हाँ, अब अपर बॉडी थोड़ी लूज लग रही है. अब अगर अपन देखें हाँ. तो कहाँ पर अटकाव महसूस हो रहा है? हाथ में. यहाँ पे है ना. हाँ, इस पॉइंट पे. इसके अलावा फुल बॉडी खुल गई है ना. सच में. हाँ. खुला ना. हाँ, एकदम से जब ऐसा फील होता है तो ऐसा लगता है हड्डी वापस जगह पे जा रही है. जी जी जी. अब ये जो जगह से निकली है इसको हम टेपिंग से अपनी जगह पर ले आएंगे. अच्छा. एंड ओवरऑल सेशन वाज गुड. Very nice. I'm feeling more Satisfied? open up. Yes, I'm very satisfied. Thank you.